we are going to start wrapper classes. Specifically, we are going to learn about the character wrapper class and all the most of the functions of the character wrapper class. So before that, you must understand that what are the wrapper classes. So what is the wrapper class? All the wrapper classes are defined in the java.lang. And what is the use of it? See, what's happened? Whenever you are taking the input in the Java, ठीक है, Java में हम जब भी कोई भी input लेते हैं ना, तो वो input ऐसा समझो किसी भी programming language में, तो जो memory है computer की memory, उसमें data as a string format में जाता है. अब उस string format के data को handle करने के लिए you must need all the data types. ठीक है, तो अब जिस भी डेटा टाइप के ऑब्जेक्ट में बदलना है या उस डेटा टाइप के वेरिएबल डेटा टाइप में बदलना है, देन यू रिक्वायर फ्यू मेथड्स. तो इसलिए जावा की लाइब्रेरी में जितने भी प्रिमिटिव डेटा टाइप हैं, 8 प्रिमिटिव डेटा टाइप्स आर देयर इन द जावा लाइब्रेरी. सो ऑल दीज डेटा टाइप्स आर एनकैप्सुलेटेड इन टू द ऑब्जेक्ट. ठीक है, क्योंकि बिकॉज वी आर लर्निंग अबाउट दी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, तो जितने भी डेटा टाइप हैं, जो भी हम करते हैं, वो किसमें है? ऑब्जेक्ट के अंदर. ठीक है, तो वो ऑब्जेक्ट को हम कॉल करके उस पर्टिकुलर डेटा टाइप के डेटा पे वर्क कर सकते हैं. तो ये जितने भी ऑब्जेक्ट हैं, उनकी जो क्लास है उसे बोलते हैं रैपर क्लास. अगर इंटीजर है तो इंटीजर की रैपर क्लास, बाइट है तो बाइट की रैपर क्लास. ओके, सी दिस, सी इन दिस टेबल बाइट, हाउ मेनी डेटा टाइप वी आर हैविंग? 8 डेटा टाइप, बाइट, स्क्वायर, इंट, फ्लोट, डबल, शॉर्ट, लॉन्ग, बूलियन. दीज आर द 8 प्रिमिटिव डेटा टाइप. सो हियर वी आर हैविंग ऑल द 8 डेट रैपर क्लासेस. दीज ऑल आर आवर रैपर क्लास. Okay, now what is the use of these wrapper classes? As we I have already told you that we are having all these data type as the object in the Java library. Okay, so first determine the nature of the data of the primitive data type. What is the use of it? First of all, जो data आपने input कराया है, उसका nature means By default, which type of the data it is? वो primitive data type में से वो ये पता लगाता है. Convert them to the object type. वो particular data को उसकी object type में convert करता है. हमें नहीं करना पड़ता, ये automatically सब कुछ हो जाता है. Convert the object data into the data of the primitive. दोनों चीजें करता है. उल्टा देखो, convert the data into the object type and convert the object data into the primitive type. ये दो चीजें important है. Wrapper classes का use क्या है? To convert the primitive data into the object and second convert the object into the primitive data type. Vice versa means. ठीक है? And one of the use is what? Determine the nature of the primitive data type. Means data का कौन सा type है? ये wrapper class का use. दूसरा, उस डेटा को ऑब्जेक्ट, उसी सेम टाइप के ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना, दूसरा यूज. तीसरा, उस ऑब्जेक्ट को डेटा में भी कन्वर्ट करने की जरूरत पड़ती है. तो ये तीनों यूज हैं रैपर क्लासेस के. एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिस जावा डॉट लैंग, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, मेंशन इट इंपॉर्टेंट इन योर नोटबुक. व्हाई इट इज सो मच इंपॉर्टेंट? बिकॉज By default, java.lang, 9th standard भी हमने बहुत बार पढ़ा है, java.lang is the package which is invoked by default in Java program. Java program में by default java.lang package रहता है. That's why हमें जरूरत नहीं पड़ती है और किसी भी ये जो data type हम लिखते हैं इनको define करने के लिए. Okay, now what are the primitive data type? First of all,
primitive data type means already defined in Java library. Okay, these are the primitive data type. 8 primitive data type hote hain. Now the composite data type. What are the composite data type? Which are not defined in the Java library or which is defined by the programmer in the program according to the needs of the user. Dekho ye composite data type, this is the heading, created by the programmer by using the primitive type, jabki primitive data type already provided by the Java. Primitive data type ka size fix hota hai. Integer always occupy 4 bytes, long occupies 8 bytes, float 4 bytes, double 8 bytes, like that, hai na. बट कंपोजिट डेटा टाइप जब प्रोग्रामर बनाएगा तो उसकी साइज फिक्स थोड़ी है. अकॉर्डिंग टू दी कोडिंग जितनी बाइट ऑक्यूपाई करवाए जाएंगे उतने ही है, क्योंकि प्रिमिटिव डेटा टाइप को यूज करके बनाते हैं ना, तो इट डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ दी वेरिएबल. ओके, और प्रिमिटिव डेटा टाइप को के वेरिएबल को इनिशियलाइज करने के लिए हमें कुछ नहीं करना पड़ता, सीधे सीधे डेटा टाइप और वेरिएबल का नेम. बट हियर वी रिक्वायर न्यू कीवर्ड. जैसे कि क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ऑब्जेक्ट इज ऑल्सो द कंपोजिट डेटा टाइप. ऑब्जेक्ट का टाइप कौन सा होता है? क्लास का टाइप. जो क्लास का टाइप है, जो क्लास टाइप का वेरिएबल है, वो ऑब्जेक्ट है. ओके, उसका इंस्टेंस है. तो उसको बनाने के लिए हमें न्यू कीवर्ड की जरूरत पड़ती है. सो वेन एवर यू क्रिएट द न्यू कंपोजिट डेटा टाइप, न्यू कीवर्ड इज रिक्वायर. ये ऑल थ्री differences you have to learn. It is very important, difference between primitive data type and composite data type. Primitive data type and composite data type. Now the hum seedhe seedhe without wasting time ye parsing and the all these things we will do afterwards. Auto boxing, out boxing, that all will be done afterwards. We will do the character wrapper class. Yes. अभी कैरेक्टर रेफर क्लास के कुछ प्री डिफाइंड मेथड्स हैं. कुछ प्री डिफाइंड मेथड इज व्हाट? फर्स्ट मेथड इज इज लोअर केस. अभी देखो इसके नाम से पता चलता है इज लोअर, तो क्या करता होगा? इट रिटर्न ट्रू इफ द आर्ग्यूमेंट कैरेक्टर इज इन द लोअर केस. मतलब कि इज मीन्स व्हाट? यस और नॉट में आंसर आना चाहिए, है ना. इट यस और नॉट में आना चाहिए मीन्स यस और नॉट को हम कंप्यूटर के लैंग्वेज में, ब्लू जे के लैंग्वेज में क्या बोलेंगे? ट्रू और फॉल्स, है ना. तो इज लोअर इज द मेथड. इट रिटर्न ट्रू इफ द पास्ट आर्ग्यूमेंट इज इन द लोअर केस, अदरवाइज रिटर्न फॉल्स. अब देखो क्योंकि ये रिटर्न करता है मेथड, तो ट्रू या फॉल्स रिटर्न करेगा तो उसका रिटर्न टाइप क्या होना चाहिए? बूलियन. ये रटने की जरूरत नहीं है. अगर आपको डिस्क्रिप्शन पता है तो यू कैन स्पेसिफाई देम. और क्या पास करेंगे यहाँ पे हम पैरामीटर? ऑब्वियसली कैरेक्टर रैपर क्लास है तो कैरेक्टर की वैल्यू पास करेंगे ना. तो आर्ग्यूमेंट विल बी कैरेक्टर. मीन्स ये किसी भी एक कैरेक्टर को, एक लेटर को चेक करता है दैट द गिवन लेटर इज इन द लोअर केस यस और नॉट. लोअर और अपर चेक नहीं करता, लोअर केस है क्या. If it is yes, तो it return true. Otherwise, it returns false. Now, just suppose it is uppercase. It will check the given letter is in the uppercase or not. If it is in the uppercase, it will return true. So the return type is true and the argument is character. Is digit means it will check that the letter is the digit or not. Is letter, it will check it is letter or not. White space, is white space, जो भी लेटर है वो white space है या नहीं, ये सब वो चेक करेगा. हाँ, then next one is letter or digit. If the given letter is the digit or letter, तो वो चेक करेगा. True. अगर वो letter हुआ तो भी true, digit हुआ तो भी true. अगर letter या digit ना होकर के special character है या white space है, then it's going to return false. हाँ, अभी तक ये जितने भी is वाले हैं, देखो ये short trick है learn करने की, जितने भी ये is वाले हैं तो उसके नाम से पता चलता है ना, वो true false return करेंगे,
मीन्स वो चेक करेंगे है या नहीं, यस और नॉट। ओके, बट ये जितने भी दो यहाँ पे हैं, टू अपर एंड टू लोअर, टू अपर से क्या समझता है, टू कन्वर्ट इनटू द अपर केस, टू लोअर टू कन्वर्ट इनटू द लोअर केस, है ना। अब देखो रिटर्न करेगा ना अपर केस में कन्वर्ट करके, तो बूलियन थोड़ी ना रिटर्न करेगा, लेटर को कन्वर्ट करके रिटर्न करेगा, तो रिटर्न टाइप कैरेक्टर, टू लोअर का भी रिटर्न टाइप कैरेक्टर, आर्ग्यूमेंट ऑल्सो कैरेक्टर, आर्ग्यूमेंट ऑल्सो कैरेक्टर। Two lower case is used to convert the given letter into the lower case in the lower letter. A two upper case is used to convert the letter into the upper case. Okay, understood? Now all these things we are going to check in the demo. Practical. Methods of character upper class. Public. Static. Boilerplate. Here I'm going to accept one letter. ठीक है? तो यहाँ पे मैं मेथड कॉल में एक्सेप्ट कर लेती हूँ के आर सी एच। नाउ सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एल एन, हियर आई एम गिविंग यू given letter is lower case, तो मैं यहाँ पे वो method call कर लेती हूँ। Now what is important to be learned कि इस method को, इस lower method को call कैसे करना है, is l o w e r lower case and then ch and ये देखो is lower letter, ये is lower case, this is the method, no method है ना। अब method को call हम कैसे करते हैं, या तो object बना के and dot operator लगा के, या फिर class के name के साथ। अगर वो instance method है तो हम उसे object बना के call करते हैं, और अगर static method है तो हम उसे class के name के साथ call करते हैं। तो जितने भी रैपर क्लासेस के मेथड हैं वो सारे क्लास के मेथड हैं। तो ये कौन सी क्लास है, कैरेक्टर रैपर क्लास। तो वी विल यूज कैरेक्टर डॉट इज लोअर केस एंड देन पैरामीटर में पास करेंगे जो आर्ग्यूमेंट हमें डालना है। ये एक्चुअल पैरामीटर, ये फॉर्मल पैरामीटर यहाँ मैंने मेन मेथड में पास कर दिया। यू कैन यूज द स्कैनर ऑल्सो यहाँ पर, अगर मेन मेथड में ऐसे मेथड कॉल में पास नहीं करना है तो यहाँ पर स्कैनर की कोडिंग करके सी एच में वैल्यू लेके देन सी एच विल बी पास्ड हो गई। ठीक है, इस तरीके से ये लोअर लेटर में है या नहीं है वो पता चलेगा। ये इज लोअर केस, ठीक है, तो आर्ग्यूमेंट मैंने क्या डाला, कैरेक्टर टाइप का, और रिटर्न टाइप क्या होगा, बूलियन मींस ट्रू और फॉल्स। ए कंट्रोल वी is in the upper case, तो कौन सा मेथड यूज करूंगी, कैरेक्टर इज अपर केस। जावा इज द केस सेंसिटिव लैंग्वेज, तो यू मस्ट रिमेंबर कि कौन सा लेटर स्मॉल है, कौन सा लेटर कैपिटल है। इज ऑलवेज बी स्मॉल, यू इज कैपिटल, सी इज कैपिटल। ओके, देन लेटर इज डिजिट, ठीक है, तो कौन सा मेथड मुझे कॉल करना चाहिए, इज डिजिट, देन इज व्हाइट स्पेस। व्हाइट स्पेस मीन जो हम स्पेस लगाते हैं ना, दैट इज व्हाइट स्पेस, इज व्हाइट स्पेस, डब्ल्यू एच आई टी ई।
वाइड स्पेस, ठीक है। देन और कौन सा बचा? टू लोअर और टू अपर? इज डिजिट और इज वो भी सेम ही होगा लेटर। हाँ, नाउ सी व्हाट एवर लेटर आई एम गोइंग टू बी रिटर्न, अगर मैंने लोअर लेटर लिखा तो फिर ये वाला फर्स्ट वाला स्टेटमेंट ट्रू आएगा, बाकी सब स्टेटमेंट फॉल्स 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 आएंगे, ठीक है। अगर मैंने कैपिटल में लिखा तो सेकंड वाला आउटपुट शुड बी ट्रू, अदरवाइज फॉल्स फॉल्स फॉल्स। इस डिजिट अगर डिजिट डाला तो थर्ड वाला ट्रू होना चाहिए, बाकी सब फॉल्स, सेम वाइट स्पेस में भी। ओके, नाउ चेक कंपाइल। इज वाइट स्पेस, व्हाइट स्पेस का एस स्मॉल होना चाहिए, ठीक है। नाउ लेट मी एग्जीक्यूट द प्रोग्राम। मेथड में जब भी हम कैरेक्टर की वैल्यू देते हैं तो वी शुड यूज द सिंगल कोड। अभी देखो मैं यहाँ पर कैपिटल ए डाला है सिंगल कोड के अंदर, सिंगल कोड क्यों? क्योंकि मैंने कैरेक्टर डेटा टाइप की वैल्यू ली है, तो मेथड कॉल में वैल्यू जब हम डालते हैं या वेरिएबल में भी डालते हैं तो सिंगल कोड में डालते हैं ना। ये देखो मैंने कैपिटल ए लिया था तो यहाँ पर ये ट्रू आया। लास्ट में देखो अपर केस टू गिवन लेटर इज लोअर केस फॉल्स, गिवन लेटर इज अपर केस ट्रू, गिवन लेटर इज डिजिट फॉल्स, गिवन लेटर इज वाइट स्पेस फॉल्स, ठीक है। फिर से रन करते हैं, अभी स्मॉल लेटर डालते हैं, स्मॉल लेटर डालते हैं, स्मॉल ए इन द सिंगल कोड ओनली। ये देखो लोअर केस ट्रू, अपर केस फॉल्स, डिजिट फॉल्स, वाइट स्पेस फॉल्स। अभी मैं क्या डालती हूँ? डिजिट सिंगल कोड में ही डालना होगा, मैंने 9 डाला है सिंगल कोड में डिजिट, ऐसा नहीं कि इंटीजर की वैल्यू है, वैल्यू तो ये कैरेक्टर की ही है ना, कैरेक्टर वेरिएबल डिक्लेयर किया है क्योंकि। नाउ सी डिजिट ट्रू थर्ड वाला आउटपुट, गिवन लेटर इज डिजिट ट्रू थर्ड वाला आउटपुट। नाउ द वाइट स्पेस, व्हाइट स्पेस कैसे डालेंगे? सिंगल कोड व्हाइट स्पेस, सिंगल कोड एक स्पेस लगा के बस। नाउ सी फोर्थ वाला आउटपुट व्हाइट स्पेस ट्रू, बाकी सब फॉल्स फॉल्स फॉल्स। ओके, अंडरस्टूड मींस हाउ वी कैन यूज इट। नाउ ऑल दीज मेथड कैन बी यूज इन दी व्हाट टू से, कैन बी यूज इन दी if else also. Now your question is, one question you have to solve.